बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर ताज मोहम्मद ख़ान इस्लामाबाद से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल पर आपको खुशामदीद कहता हूँ, वेलकम करता हूँ। अगर आपको मेरे ये वीडियो पसंद आता है तो अदरा करम इसको सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन का बटन दबा दे ताकि मेरी अगली सारी वीडियो आपको पहुँचता रहे। इसको आगे शेयर कर लें ताकि दूसरे लोग इससे इस्तेफादा कर लें। व्हाट्सएप पे और अपने व्हाट्सएप पे इसको शेयर कर ले। और इस एक और गुजारिश है कि अगर आपको किसी भी बीमारी के बारे में आगाही चाहते हैं तो मुझे मोबाइल व्हाट्सएप पर मतलूबा टॉपिक से आगाह करें ताकि अगली वीडियो उसका मैं शेयर कर सकूं इंशाल्लाह। आज वीडियो ज़रा लंबी है मगर इसको पूरा गौर से सुन ले, आपको इंशाल्लाह इससे फ़ायदा होगा। आज का मौजू है मेरा फ्लो, कफ एंड कोल्ड। आज का जो मसला है, जो बीमारी है, उसके बारे में उससे ये रिलेटेड इसका ये जो टॉपिक है ये उससे रिलेटेड है। सर्दी में नज़ला ज़ुकाम तकरीबन हर घर में इसका हर बंदा शिकार हो जाता है, खुसूसन बच्चे और बूढ़े इसका ज़्यादा शिकार होते हैं। फ्लो या नज़ला एक दूसरे से लगने वाली बीमारी है। खुसूसन अगर छोटे बच्चों को ये फ्लो हो जाए और बर वक्त इलाज न हो तो इसके साथ साथ खांसी शुरू हो जाती है और कुछ दिनों बाद ये नमूनिया का शक्ल इख्तियार कर लेता है। साथ ही बुखार हो जाता है और बाद औकात दमा या अस्थमा में भी तब्दील हो जाता है और सबसे ज़्यादा रेस्पिरेटरी सिस्टम को ये मुतासिर कर लेता है। सांस का तकलीफ से आना और सांस में दुश्वारी होना इसकी अलामत है। नज़ला ज़ुकाम और खांसी में अगर एहतियात न किया गया तो ये एक दूसरे से लगने वाली बीमारी है। ये वायरस की एक शक्ल है, इसलिए एक दूसरे के करीब न बैठे और एक दूसरे से फासले पर रहे। मरीज के इस्तेमाल के बर्तन मसलन कप और गिलास दूसरे लोग इस्तेमाल करने से गुरेज करें ताकि ये दूसरा ये कि जिस आदमी को हो यानी नज़ला ज़ुकाम हो वो हाथ धोता रहा करें और कोई भी उसके करीब आए तो उसको बता दे कि मुझे फ्लो हुआ है, आप फासले पर रहे। अगर किसी भी आदमी को जिस्मानी कमजोरी हो या किसी दूसरे मरज में मुब्तला हो तो उसकी इम्यूनिटी भी कमजोर होती है, तो ऐसे मरीज के लिए भी इन्फेक्शन का मुतासर होना कुदरती बात है, यानी उसका ज्यादातर उसका चांस होता है कि वो इससे मुतासर हो जाए। आजकल कोरोना वायरस का चर्चा जोरों पर है तो उसका शिकार वो बंदा ज्यादातर होता है जिसका इम्यूनिटी कमजोर हो। वो बंदे ज्यादा इसके शिकार होते हैं जो कमजोर हो। अगर कुव्वत हयात कमजोर हो तो वो लोग इसमें ज्यादा मुतासर होते हैं इस बीमारी से। अगर कुव्वत हयात मजबूत हो तो फिर उस बंदे का ये कुछ भी नहीं कर सकता है और उसको सिर्फ एहतियात की जरूरत होती है। इसके लिए अब इलाज की तरफ आता हूँ। इसका इलाज क्या है? इलाज में सबसे पहले है जस्टेशिया अडोटा। ये एक दवाई है जस्टेशिया अडोटा। इसका असर रेस्पिरेटरी सिस्टम पर सबसे ज्यादा होता है। ये दवा दमा और नमूनिया का बेहतरीन दवाई है। एलर्जी की वजह से छींके आना, खांसी, खुश हो, खांसी करते वक्त सीने में दर्द और गले में सख्त दर्द हो, एलर्जी और खुसूसन डस्ट एलर्जी का अवलीन दवाई है। आंखों से पानी आना और आंखों का सुर्ख हो जाना इसकी अलामत है। फ्लो और नज़ला ज़ुकाम के लिए ये आला और बेहतरीन दवाई है। आजकल जो बीमारी फैली हुई है उसके लिए भी ये एक खास दवा है, यानी जस्टेशिया अडोटा। दूसरे नंबर पे एक दवाई है जस्टेशिया अडोटा 30, पोटेंसी इसकी 30 है। दूसरे नंबर है एक दवाई है एकोनाइट 200। असाबी सरदर्द, बेख्वाबी, बेचैनी, घबराहट, नब्ज की हरकत तेज और सर चकराए, अंधापन के हमले हो, तेज बुखार, मौत का खौफ हो और शदीद प्यास हो तो इसके लिए एकोनाइट 200 बेहतरीन दवाई है। एक और दवाई है एचिनेशिया। बाद लोग इसको एकिनेशिया कहते हैं, बाद लोग इसको कहते हैं एचिनेशिया 200। ये दवा आम बुखार, टाइफाइड और परसूती बुखार के लिए, नज़ला ज़ुकाम, ख़वातीन के चेहरे पर चाइयाँ हो, इन्फेक्शन या ऐसा इन्फेक्शन
जिसके लिए पेंसिलिन की टीके इस्तेमाल करने पड़े तो उसके लिए ये तरियाक का काम देता है। ये इन्फेक्शन के लिए बेहतरीन दवाई है। आतिश की जख्म और दानों के लिए मुजर्रब है। 18 के बाद अस्कात हमल और मुर्दा बच्चों को जनने वाली खवातीन के लिए आला दवाई है। ये दवा विटामिन, सफ़ेद खूनी ज़रात जो कि मुदाफ़ाती निज़ाम को मजबूत करते हुए जिस्म को सेहतमंद रखता है, उसको बढ़ाने में मददगार दवाई है। एक और दवाई है इलियम सीपिया 30, नज़ला और ज़ुकाम और खांसी के लिए आला और बेहतरीन दवाई है। एक और दवाई है ब्रायोनिया अल्वा 30, फ्लो, ज़ुकाम, नज़ला, खुश खांसी और अमल तनफ़ुस के निज़ाम को बेहतर करने के लिए दर्जा अव्वल की दवा है। इम्यूनिटी को बेहतर करने वाली दवा है। ब्रायोनिया अल्वा पर मेरा पहले ही एक अलग वीडियो आ चुका है, आप इसको भी मुलाहिजा फरमाएं। मेरा यूट्यूब का एड्रेस है डॉक्टर ताज होमियो क्लिनिक। इसमें आपको वो ब्रायोनिया पे अलग एक वीडियो है, उसको आप भी मुलाहिजा फरमाएं। एक और दवाई है अर्सिंकम अल्बम 30। ये नर्वस सिस्टम की खराबी को दूर करने वाली सरफेरस दवा है। गैस के लिए, दिमाग के लिए और रेस्पिरेटरी सिस्टम में बेहतरीन काम करने वाली दवा है। नज़ला, जुकाम, फ्लो, खांसी और बुखार का अव्वलीन दवा है। ये दवा इम्यूनिटी को बेहतर करने वाली दवा है और मुदाफ़ाती निज़ाम को मजबूत करता है। ये मुदाफ़ाती निज़ाम को मजबूत करने वाली दवा है। एक और दवाई है रिस्टाक 30। नमदार मौसम का दमा हो और रेस्पिरेटरी सिस्टम में इन्फेक्शन की वजह से गला खराब हो जाए और आवाज़ बैठ जाए, खुश खांसी, नज़ला और ज़ुकाम और बुखार के लिए कारामद दवाई है। ये दवाई जो है ना, बरसात में अगर भीग जाए बंदा तो उसके लिए भी बेहतरीन दवाई है। ये बरसात में ज़्यादातर इस्तेमाल होती है, मगर उसका ये मतलब नहीं है कि ये सिर्फ बरसात की दवाई है। ये वो हरकत जो अलामात हरकत से कम हो जाते हैं उसकी बेहतरीन दवाई है। अच्छा, सबाडेला है एक दवाई है 200। बहार या जुकाम, मौसम बहार का एलर्जी हो, ये बहार के मौसम में ज़्यादातर इसकी ज़रूरत पड़ती है। दमा, चीन के बकसरत आए, शदीद नज़ला जो मुज़मिन सूरत इख्तियार कर जाए, फूलों को खुशबू से एलर्जी हो, दमा मौसमी हो, खुश दमा और खुश्की की वजह से खांसी हो, यानी खुश खांसी हो, चीन के आना और बुखार के लिए सरफेरस दवाई है। एक और दवाई है बेलाडोना 200। शदीद बुखार, सुरख बुखार, टाइफाइड बुखार, सर दर्द और चेहरा सुरख, सर गरम, दर्द और हज़ियान, सीने में सुइयां चुभने जैसे दर्द, मावूफा को दबाकर लेटने से आराम, फेफड़ों के पर्दे की सोजश, मुजम्मन दिक और खुश्की बढ़ने के बाद जगह जगह से जलियां पट जाए, यानी इसे हल्का हल्का खून आ जाए, तो ये उसकी बेहतरीन दवाई है। बलगम लोहे के जंग की तरह दिखाई दे, खुश खांसी के अलामत में रात को इजाफा हो, हवा की नाली और नरखरे में सोजश और दर्द, फेफड़ों की हवाई नालियों का वरम, फेफड़ों में पानी पड़ जाए, तो ये बेलाडोना 200 उसकी बेहतरीन दवाई है। एक और दवाई है इन्फ्लुएंजीनम 200। ये अप्रैल के महीने के लिए, जब बहार शुरू हो जाता है, सर्दी खत्म होकर गर्मी शुरू हो जाता है, तो जिस्म में तब्दीलियां रोनमा हो जाती हैं और बहुत सारे वायरस बैक्टीरिया जिस्म पर हमलावर होते हैं। इस इन्फेक्शन से बच्चे और बूढ़े ज्यादा मुतासर होते हैं। इन्फ्लुएंजा इन्फेक्शन से हमें फ्लो होता है। इन्फ्लुएंजा, फ्लो, खांसी और नज़ला जुकाम के साथ बुखार होता है और गले में इन्फेक्शन होते हैं। ये बेहतरीन दवाई है, जिस तरह इसके नाम से जाहिर है, ये इन्फ्लुएंजा की बेहतरीन दवाई है, फ्लो की बेहतरीन दवाई है, खांसी की बेहतरीन दवाई है, नज़ला जुकाम की बेहतरीन दवाई है। एक और दवाई है यूकलिप्टस क्यो, दमा जो नज़ले की वजह से है, खांसी, फ्लो, नज़ला जुकाम, बुखार और गले में इन्फेक्शन के लिए ज़बरदस्त दवाई है। अमल तनफ़ुस में जुम्ल रुकावट और रेस्पिरेटरी सिस्टम, अगर उसमें इन्फ्लेमेशन हो जाए
तो उसके लिए बेहतरीन दवाई है। ये दवा सफ़ेदे की बनी हुई है। इसके पत्ते अगर साफ कर दें और उसको जोश करके इसका स्टीम लिया जाए यानी भाप लिया जाए तो ये बेहतरीन नताइज देते हैं। इस पे भी मैंने दो अलग अलग वीडियो बनाए हैं, एक पश्तो में है एक उर्दू में है, और ये इसकी तफसीलन आपको मेरे यूट्यूब चैनल में जाके आप देख सकते हैं। तो ये बेहतरीन दवाई है, इम्यूनिटी की भी बेहतरीन दवाई है, नज़ला ज़ुकाम की और रेस्पिरेटरी सिस्टम की बेहतरीन दवाई है। एक दवाई और है चाइना 30। मैं यहाँ अर्ज करता जाऊं कि हानेमन ने जब होम्योपैथिक की बुनियाद रख ली थी, उसने मलेरिया की दवा चाइना यानी संकोना ऑफिसिनेलस चाइना सिंकोना ऑफिसिनेलस से अपने तजर्बात का आगाज किया था। चाइना की अलामत में मलेरिया, कांसी और सीने में कब आवाज आती है उसकी बेहतरीन दवाई है। कांसी में बाज दफा खून भी आता है, सांस में तकलीफ, गले में दर्द और नमूनिया हो, नजला होता है और बाज़ औक़ात डायरिया भी होता है। ये दवा वायरल इन्फेक्शन के लिए सरफेरस दवा है। चाइना बुखार और मलेरिया बुखार को उतारने के लिए आला तरीन दवाई है। ये दवा चाइना बनती है। चाइना की दवा कोनेन ही है। आजकल हाइड्रोक्लोरोक्विन का जो चर्चा है यही वो दरअसल होम्योपैथिक में ये चाइना दवाई है। तो हाइड्रोक्लोरोक्विन की जो आजकल है मसला, और हाइड्रोक्लोरोक्विन को ज्यादा शोहरत मिला है, तो ये चाइना ही है एक दवा। इसके अलावा पर्फ 30, ये दवा सर्दी लगकर बुखार होने, नजला जुकाम यूपिटोरियम पर्फ 30, ये दवा सर्दी लगकर बुखार होने, नजला व जुकाम खुसूस सर्दियों के मौसम में चीन के कांसी, आवाज बैठी हुई है, सीने, पट्टों और जिस्म में शदीद दर्द हो। डेंगू बुखार के लिए मुअस्सर तरीन दवा है। इन्फेक्शन या गर्दन तोड़ बुखार, वबाई मलेरिया या वबाई बुखार हो तो ये बेहतरीन दवाई है। एक और दवाई है ट्यूबरकुलिनियम 30, ये दवा नज़ला ज़ुकाम और फ्लू के लिए बेहतरीन दवाई है। ये उन मरीजों की दवा है जिसका मुदाफ़ाती निज़ाम यानी इम्यूनिटी सिस्टम कमज़ोर हो और बार बार नज़ला ज़ुकाम और बुखार का शिकार होता हो। दमा और नमूनिया के लिए मौसर दवाई है। फ्लो या नज़ला अगर मुज़मिन शक्ल इख्तियार कर ले और बर वक्त इलाज न किया गया तो ये टीबी में भी तब्दील हो जाता है। इब्तदाई स्टेज में टीबी के लिए ये बेहतरीन दवाई है। अब परहेज की तरफ आते हैं। परहेज में ठंडी अशिया से, मुरगन और तेल की बनी हुई अशिया से परहेज इंतहाई ज़रूरी है। सब्जी, सलाद और नीम गर्म पानी का इस्तेमाल नहायत ज़रूरी है। अगर आप कोई तिब्बी एक और चीज़, दवाई का इस्तेमाल ये है कि जो मदर टिंचर है वो पानी में 10-10 कतरे सुबह दोपहर शाम, जो 30 में दवाई है वो भी सुबह दोपहर शाम 5-5 कतरे। बेशक आप डायरेक्ट भी मुंह में ले सकते हैं उसको इस तरह, और पानी में भी आप थोड़े से पानी में भी इसको इस्तेमाल कर सकते हो। जो 200 की दवाई है वो दिन में सिर्फ एक बार है, 5 कतरे। अगर आप कोई तिब्बी मशवरा करना चाहते हो तो मेरे मोबाइल नंबर या व्हाट्सएप पर आप राबिता कर सकते हैं। मेरा नंबर है 0321529863। इस्लामाबाद और रावलपिंडी के दोस्त मेरे क्लिनिक फ्राश टाउन इस्लामाबाद में मशवरे के लिए आ सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।